सो हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल टेक रिडल। और आज मैं करने वाला हूँ रिव्यू एक ब्लूटूथ स्पीकर का। अगर आप सोच रहे हैं एक ब्लूटूथ स्पीकर अपग्रेड करने का, मतलब कि अगर आपके पास पुराना है या फिर आप नया लेना चाहते हैं, अपग्रेड करना चाहते हैं उसको, तो मेरे पास एक बहुत बढ़िया ब्लूटूथ स्पीकर है। आप अच्छा सा अगर ब्लूटूथ स्पीकर चाहते हैं जो रगेड हो, वाटर प्रूफ हो, बैटरी लाइफ अच्छी हो, बिल्ड क्वालिटी बहुत स्ट्रॉन्ग हो, मतलब ओवरऑल साइज़ भी कॉम्पैक्ट, मतलब ओवरऑल आप उसका एक अच्छा पैकेज चाहते हैं, तो मेरे पास एक बहुत बढ़िया ब्लूटूथ स्पीकर है। तो आज मैं उसको रिव्यू के साथ स्टार्ट करूँगा। और मैं ये ब्लूटूथ स्पीकर लगभग 6 या 7 महीने से यूज़ कर रहा हूँ और मेरा इसको यूज़ करने का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है। इसकी बैटरी लाइफ, इसकी बिल्ड क्वालिटी, इसका जो वाटर प्रूफ वाला, मतलब वाटर प्रूफ है ये, तो ये कितना अच्छा है, किस तरह से चलेगा, और इसके जो बटन्स वगैरह दिए हैं, इसकी ड्यूरेबिलिटी, मतलब मैं आपको आज इसके बारे में सब कुछ बताने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो इसके कुछ लुक्स देख लेते हैं। क्वालिटी बहुत बढ़िया है, बोट ने एक नंबर क्वालिटी दी है इसकी, मतलब बिल्ड क्वालिटी में कहीं से भी लोगों ने कसर नहीं छोड़ी है। अच्छे से अच्छा मटेरियल यूज़ करा है इसमें, प्लास्टिक, मेटल और रबर का यूज़ किया गया है। सब अच्छी क्वालिटी का, सब टॉप क्वालिटी का यूज़ किया गया है इसमें। आप इसमें ऊपर जैसे कि देख सकते हैं, तो इसमें स्टील की सॉरी मेटल की प्लेट लगाई गई है, उसमें स्टील की जाली टाइप की लगाई गई है, और साइड में रबर है, और ऊपर एक हुक दिया हुआ है। एक्चुअली इसमें एक लॉक वाला हुक आता है, वो मेरे पास, मतलब मेरा निकल गया था वो मौके से, मतलब मेरा गुम गया, क्योंकि वो डिटैचेबल रहता है, निकाल भी सकते हैं उसको, लगा भी सकते हैं। और साथ में हमारे पास इसमें मिल जाता है आपको एक, पीछे इसमें आपका चार्जिंग पोर्ट रहता है आपका इसमें, जिसकी हेल्प से आपको इसको चार्ज कर सकते हैं। माइक्रो यूएसबी पोर्ट है, DC 5 वोल्ट्स, और इसमें ऑक्स का कनेक्शन भी है, बाय द वे, इफ़ यू वांट टू प्ले दिस यूजिंग अ ऑक्स केबल। और क्वालिटी बहुत बढ़िया है। मैंने इसको पानी में भी कई बार यूज़ करा है, मैं स्विमिंग पूल वगैरह गया हूँ, मैंने इसको यूज़ करा है। मैंने पानी के अंदर डिप भी कर दिया था इसको, हालांकि ये मतलब डिप करने वाला वाटर प्रूफ नहीं है, ये सिर्फ वाटर रेजिस्टेंट है, मतलब इसमें पानी की छींटे या फिर पानी गिर जाता है तो कि थोड़ा बहुत पानी के अंदर भी चला गया तो ये उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आई, मतलब एक तरह से स्प्लैश प्रूफ है। लेकिन मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है, अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने पानी में भी इसको बहुत यूज़ करा है। और आप क्वालिटी देख सकते हैं इसकी कितनी अच्छी है, नट्स वगैरह कितने अच्छे यूज़ करे हैं लोगों ने, मतलब एक अच्छी खासी हैवी क्वालिटी है। मैंने तो इसको कई बार ड्रॉप भी कर दिया, कई हाइट से, मतलब 4-5 फीट ऊपर से भी ड्रॉप हो चुका है, लेकिन इसको कुछ भी नहीं हुआ था। बहुत बढ़िया क्वालिटी का है। और इसकी बैटरी के बारे में बात करते हैं। इसकी बैटरी आराम से, मैंने फुल चार्ज पर देखी है, 4 से 5 घंटे से ऊपर चल जाती है। मे बी कई बार देखा है मैंने, ज़्यादा भी चलती है, लेकिन एक्चुअली क्या है, ब्लूटूथ स्पीकर की जो बैटरी रहती है वो टाइम टू टाइम फ्लक्चुएट करती है, थोड़ा ज़्यादा भी देती है, कभी कम भी देती है, लेकिन हाँ, 4-5 घंटे मिनिमम पक्का देगी एक सिंगल चार्ज करने के बाद। और भाई इसकी साउंड क्वालिटी की तो भाई क्या बोलूँ, बहुत बढ़िया साउंड क्वालिटी है इसकी, मतलब बेस वगैरह और ट्रेबल वो सब बहुत बढ़िया आता है। और अगर आप इसको बाथरूम में यूज़ कर रहे हैं, अगर आपका अच्छा खासा बड़ा बाथरूम है, या फिर कोई रूम है, अगर वो, मतलब रूम अगर आपका खाली है, ज़्यादा उसमें सामान वगैरह रखा है, तो आप इसको कहीं पर ऐसे कोने में रख दें, और इसका जो बेस रेडिएटर है पीछे, इसको आप दीवार से लगा कर रख दें या किसी चीज़ से, तो भाई बेस इतना बढ़िया आएगा, ये समझ लीजिए आपका आराम से होम थिएटर वाला एक्सपीरियंस देगा, अगर आप बाथरूम और एक खाली रूम में अगर इसको यूज़ करते हैं। और ऊपर इसके आप जैसे देख सकते हैं, इसमें वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन का बटन भी है, और इसको आप मतलब यूज़ करके इससे सॉन्ग चेंज भी कर सकते हैं, मतलब ट्रैक चेंज कर सकते हैं, और प्ले पॉज का और कॉल उठाने का भी बटन है। ब्लूटूथ का बटन है, मतलब आप इसको होल्ड कर रहेंगे तो आपका अगर ब्लूटूथ कनेक्ट है उससे डिस्कनेक्ट हो जाएगा, आप दूसरे फ़ोन से कनेक्ट कर सकते हैं बिना इसको पावर ऑफ किए। और इसमें ये वाला साइड वाला पावर ऑफ बटन है, होल्ड करे रहेंगे 4-5 सेकंड तक तो ये पावर ऑन हो जाएगा, होल्ड करेंगे 4-5 सेकंड तक पावर ऑफ हो जाएगा। यहाँ पर आगे बोट की ब्रांडिंग दी हुई है। बहुत बढ़िया स्पीकर है। अगर आप चाह रहे हैं अपग्रेड करना, अच्छा ब्लूटूथ स्पीकर में अपग्रेड करना चाह रहे हैं तो आप इसमें बिल्कुल अपग्रेड कर सकते हैं, बहुत बढ़िया चीज़ है ये। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू गाइस। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अंटिल देन आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।